गया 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 अंदर नहीं आता सुनता भी मैनू लगता सब खग्गा रख हो गया पीटीसीएल जैज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने सुनने वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। मैं एक दफा फिर हाजिर हूँ अपने चैनल पे जिसका नाम है इन्फॉर्मेशन की दुनिया _1 एक नई वीडियो के साथ। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे, तबीयत से ठीक होगी, फिटफाट होंगे, खुशबाश होंगे, मजे में होंगे। अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो करना आपने इतना सा है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, कमेंट करके लाजमी बताइएगा कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी और वीडियो को आगे दोस्तों तक शेयर लाजमी कर दीजिएगा। आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है, आज हम सैलाब के बारे में बात करेंगे। जैसा कि आप सबको पता ही है कि पाकिस्तान के अंदर सैलाबी सूरत चल रही है। आज हम उस पर बात करेंगे, एक वीडियो पे रिएक्शन देंगे, एंड पे फिर आपसे बात भी करेंगे उसके बारे में। 1988 के बाद बड़ा सैलाबी रेला इस वक्त पूरे पंजाब के अंदर दाखिल हो चुका है और पूरा पंजाब इसकी लपेट में आ चुका है। गुजरांवाला पर एक बड़ा सैलाबी रेला गुजर रहा था जहां पर पाक फौज ने ये फैसला किया कि माइंस लगाकर इस बंद को तोड़ दिया जाएगा, क्योंकि हेड कादराबाद पर जो क्यूसिक रेला गुजरने की जो गुंजाइश थी, तकरीबन 9 लाख क्यूसिक रेला गुजरने की गुंजाइश थी, वहां पर करतारपुर राहदारी में जो सिखों का एक मुकद्दस घर है वहां पर पानी दाखिल हो चुका। तकरीबन 100 से ज़्यादा जो लोग हैं वहां पर महसूर होके रह गए हैं। तो रावी के अंदर भी खौफनाक हद तक जो पानी का है वो इजाफा हो चुका है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका मेज़बान इमरान आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं मेरा पाकिस्तान। नाजरीन, बात करते हैं पंजाब के अंदर सैलाबी सूरत हाल की। तो यहाँ पर पूरे पंजाब में जो सैलाबी सूरत हाल के पेश नज़र पाक फ़ौज तलब कर ली गई है और पाक फ़ौज ने अपनी जो इमदादी कार्रवाइयाँ हैं उसका आगाज़ कर दिया है। पंजाब के बड़े बड़े शहरों में जो सैलाबी सूरत हाल है, 3 बड़े दरिया सतलुज, रावी और चनाब में ख़तरनाक हद तक पानी का जो इजाफा हुआ है। तकरीबन 1988 में इतना बड़ा सैलाबी रेला देखने को मिला था, जो आज 2025 में बिल्कुल उसी तर्ज का रेला देखने को मिल रहा है। जो सैलाबी भी पानी है इसने तबाहकारियां कर दिया है, लोगों की फसलों को, आबादियों को, पूरे गांव को अपनी लपेट में ले लिया है। अगर बात करते हैं हम नारोवाल की, तो वहां पर करतारपुर राहदारी में पानी दाखिल हो चुका। जो सिखों का एक मुकद्दस घर है वहां पर पानी दाखिल हो चुका। तकरीबन 100 से ज़्यादा जो लोग हैं वहाँ पर महसूर होके रह गए हैं। तो रावी के अंदर भी खौफनाक हद तक जो पानी का है वो इजाफा हो चुका है। दूसरी अगर बात करते हैं हम, गुजरांवाला पर एक बड़ा सैलाबी रेला गुजर रहा था जहाँ पर पाक फौज ने ये फैसला किया कि माइंस लगाकर इस बंद को तोड़ दिया जाएगा, क्योंकि हेड कादराबाद पर जो क्यूसिक रेला गुजरने की जो गुंजाइश थी, तकरीबन 9 लाख क्यूसिक रेला गुजरने की गुंजाइश थी, लेकिन वहाँ पर जो साढ़े 9 लाख क्यूसिक रेला गुजर रहा था, जिससे ये खदशा था कि इसका जो पानी है वजीराबाद, रसूल नगर और इस तरह के और बहुत सारे जो इलाके हैं उनको अपनी लपेट में लेगा। तो अब बाकायदा तौर पर पाक फौज ने इमदादी कार्रवाइयाँ जो शुरू की हैं और माइंस लगाकर हेड कादराबाद के करीब पानी का रुख मंडी बहाउद्दीन की तरफ कर दिया, मंडी बहाउद्दीन और फालिया की तरफ कर दिया और माइंस लगाकर इस बंद को तोड़ दिया है। और ये इसका जो बहाव है ये मंडी बहाउद्दीन की तरफ हुआ ताकि ये जो रेला है इसकी जो शिद्दत है इसमें कमी लाई जा सके। दूसरी तरफ अगर हम बात करते हैं लाहौर के अंदर भी जो सैलाबी सूरत हाल के पेश नज़र वहाँ पर भी एमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। तमाम लोगों को ये कहा गया कि यहाँ से जगह को खाली किया जाए। गाँव के करीब लोग आबाद थे अपने माल मवेशी लेके, उनको कहा जा रहा है कि यहाँ से लेकर आप लोग नकल मकानी कर जाएं। अगर और इसके अलावा इलाकों की बात करते हैं तो इसमें जो लपेट में आ रहा है गुजरांवाला, सियालकोट, इसके साथ अगर पाकपतन की बात करते हैं तो फैसलाबाद के जो इलाके इसके अंदर शामिल हैं।
तांदलिया वाला और समुद्री भी हाई अलर्ट यहाँ पर है। जो डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद है उनकी तरफ से भी जो फ्लड अलर्ट के हवाले से यहाँ पर आगाही कैंपेन चलाई जा रही है और यहाँ पर जो इलाका मकीन है ऐलानात करवाए जा रहे हैं और उनको इनखला का बोला जा रहा है और ख़ुद भी यहाँ से उनको एक जगह से दूसरी जगह नकल मकानी करवाई जा रही है ताकि किसी किस्म के भी जानी नुकसान को कम से कम किया जा सके। तो ये फिल वक्त यहाँ की सूरत हाल है और यहाँ पर डिप्टी कमिश्नर साहब ने विज़िट किया इलाकों को और यहाँ से जो पाक फ़ौज की इमदादी सरगर्मियाँ हासिल की गई हैं। पुलिस हाई अलर्ट है। दूसरी जानब अगर बात करते हैं रियाज चनाब की तो चिन्योट के मुकाम पर भी एक बड़ा रेला गुजरेगा आज रात के करीब और यहाँ पर विज़िट किया है हमारी कमिश्नर साहिबा मरियम खान साहिबा और साथ में RPO फैसलाबाद उन्होंने भी यहाँ का विज़िट किया है और इस हवाले से वहाँ पर जो कैंपेन चलाई जा रही है लोगों को नकल मकानी के लिए कहा जा रहा है ताकि जो इर्द गिर्द के लोग आबादियां आबाद कर ली थी इन दरियाओं के करीब उनको दूर दराज ले जाया जाए ताकि यहाँ से जो सैलाबी रेला गुजरे उसके बाद किसी किस्म का भी कोई जानी और माली नुकसान ना हो सके। लेकिन फिल वक्त अगर सैलाब की तबाहकारियों की बात करें तो सैलाबी जो पानी है रस्ते में जो चीज़ें आ रही हैं दरख्त हो जो भी चीज़ें आ रही हैं उनको यहाँ से बहाता जा रहा है। बस्तियाँ उन्होंने बर्बाद कर दी हैं और बिल्कुल इसी तरह जो अगर बात करें इसी सैलाबी पानी की तो सबसे पहले इसने तबाहकारियाँ अपनी शुरू की इंडिया के पंजाब के अंदर और अब ये दाखिल हो चुका है जो पाकिस्तान के पंजाब के हिस्सों में और बड़े जो शहर हैं इसकी लपेट में आ रहे हैं। और हमारी आवाम का भी थोड़ा सा अलमिया देखे कि यहाँ पर जहाँ पर फ्लड अलर्ट जारी किया जा रहा है और आवाम यहाँ पर सैलाबी सूरत हाल देखने के लिए पहुँच चुकी है। अवकाड़ा के अंदर ये तस्वीर आप देख सकते हैं कि लोग बड़ी तादाद में यहाँ पर हेड पर पहुँच चुके हैं और सैलाब के पानी को यहाँ पर देख रहे हैं। मेहरबानी इंतजामिया के साथ तावन करें। अगर इंतजामिया आपको यहाँ से दूर जाने का कह रही है और दूर हटने का कह रही है तो बराए मेहरबानी दूर हटें उनके साथ तावन करें ताकि किसी किस्म का भी कोई जानी नुकसान ना हो सके। अगर इसी दौरान अगर पुल टूट जाए या कोई और हादसा पेश आ जाए तो फिर बहुत बड़ा एक मसला बन सकता है। तमाम लोगों से गुजारिश है कि बराए मेहरबानी इंतजामिया किसी चीज़ से आपको मना कर रही है तो अपनी जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाते हुए इन तमाम चीज़ों से दूर रहें। ये रात की बात है। यहाँ पर भी रावी के करीब ये आप देख सकते हैं पुल यहाँ पर भी लोग अपने बच्चों को सैलाबी रेला दिखाने के लिए लाए हैं जो कि एक तशवीशनाक अमल है क्योंकि इन 3 बड़े दरियाओं में पानी की जो सतह है खौफनाक हद तक बढ़ चुकी है जिसको बचाने के लिए ताकि जो पानी है शहरी हदूद में गांव की हदूद में दाखिल ना हो सके पाक फ़ौज को यहाँ पर बुला लिया गया है और उनकी जो इमदादी सरगर्मियाँ हैं वो जारी हो चुकी हैं। तो ये 1988 के बाद बड़ा सैलाबी रेला इस वक्त पूरे पंजाब के अंदर दाखिल हो चुका है और पूरा पंजाब इसकी लपेट में आ चुका है। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें और आप सबको इस तमाम आफात से महफूज रखें। लेकिन फिल वक्त ये जो सूरत हाल है इस पर जो हुकूमती और जो हमारी इंतज़ामी मामलात हैं उन पर बात हम बाद में करेंगे। लेकिन फिल वक्त हम सिर्फ दुआ करते हैं कि जहाँ जहाँ से भी ये बड़ा सैलाबी रेला गुजरेगा तो इत्मीनान के साथ और आराम के साथ ये चीज़ें ख़त्म हो जाएं ताकि किसी किस्म का भी कोई जानी और माली नुकसान यहाँ पर ना हो सके। लेकिन फिल वक्त की जो सूरत हाल है काफ़ी खौफनाक बताई जा रही है। PDM पाकिस्तान डिज़ास्टर मैनेजमेंट के जो DG हैं उनका भी कहना है ये एक बड़ा रेला है जो बड़े दहाइयों के बाद अब पंजाब का रुख किए हुए हैं। ये आप एक वीडियो मुलाहिज़ा कर सकते हैं ये इंडिया की है और ये देखा जा सकता है कि यहाँ पर भी जो लोग हैं वो यही कहते हुए दिखाई दे रहे हैं कि 1988 की हद तक ये जो दरिया है ये ऊपर इसका जो लेवल है आ चुका है। तकरीबन 2 फुट के करीब लेवल इसका रह गया है जितना 1988 के अंदर जो सैलाबी पानी पाकिस्तान में दाखिल हुआ था उसने इंडिया के अंदर तो तबाही मचाई थी, पाकिस्तान में भी बड़ी हद तक तबाही मचाई थी। और अभी भी आप देख सकते हैं कि ये जो नारोवाल के अंदर है करतारपुर राहदारी जो सिखों का मुकद्दस जगह थी यहाँ पर भी पानी दाखिल हो चुका और इसके अलावा लोगों की बड़ी बड़ी जो ज़रखेज़ ज़मीनें थी जो तमाम किस्म की जो इर्द गिर्द की आबादियाँ थी उसको पानी ने अपनी लपेट में ले लिया है। पानी ने ना बॉर्डर देखा ना कोई और चीज़, जहाँ पर उसके रास्ते में कोई चीज़ आई वो उसको तबाह करता गया। और अब इसको मज़ीद तबाही से बचाने के लिए यहाँ पर पाक फ़ौज को तलब
किया गया है ताकि मज़ीद यहाँ पर नुकसान से बचाया जा सके और इमदादी सरगर्मियों को तेज़ किया जा सके। इस हवाले से पूरे पंजाब के अंदर पुलिस को हाई अलर्ट किया गया है उन इलाकों में जहाँ पर सैलाबी सूरत हाल हो सकती है और लोगों के अंदर ये अवेयरनेस दी जा रही है। जो भी अभी तक दरियाओं वाली आबादियों में आबाद हैं और अपने माल मवेशी वहाँ पर अगर उनके मौजूद हैं तो बराए मेहरबानी वहाँ से फौरी तौर पर नकल मकानी करें, सामान की फ़िक्र ना करें, जान है तो जहान है, फौरी तौर पर इस जगह से नकल मकानी करें ताकि आपकी जानो माल का जो तहफ़्फ़ुज़ है उसको यकीनी बनाया जा सके। तो ये पूरे पंजाब के अंदर ये तो नाज़रीन ये थी आज सूरत हाल है। मैं आखिर में यही कहूँगा कि जहाँ पे ये सैलाबी रेले आ रहे हैं वहाँ पे बच्चों को ना लेके जाएं और ना ही खुद जाएं, बल्कि इस जगहों से दूर जाएं आप लोग। उसके बाद अल्लाह पाक हम सबको महफूज रखे और ये जो मामलात या कुदरती आफात चल रही हैं ये जल्द अज जल्द ख़त्म हो और बगैर किसी नुकसान के पाकिस्तान से ये चीज़ें ख़त्म हो जाएं। इसी के साथ मैं अपनी वीडियो का इख्तिताम करता हूँ। पाकिस्तान जिंदाबाद। अल्लाह हाफिज़। Much later.